Assalamualaikum guys, welcome to our YouTube channel 3 Idiots. Hope so you are all well. एंड आज का जो व्लॉग है वो है बादशाह मस्जिद का विज़िट करने जा रहे हैं। बादशाह मस्जिद में जा रहे हैं आज हम। तो ये मेरे साथ सेकंड इडियट और ये थर्ड इडियट। तो कामरान आप क्या कहना चाहेंगे आज के व्लॉग को? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो हम ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है जाने के लिए। तो हम काफ़ी देर से हमारा मूड था जाएँ, तो फिर आज फाइनली हमारा मूड बन गया, तो हम जा रहे हैं बादशाह मस्जिद। आपको पूरा विज़िट करवाएंगे इसका इंशाल्लाह। तो ये मेरे साथ थर्ड इडियट उस्मान, आप क्या कहना चाहेंगे? हम पहले जाके वहाँ नमाज अदा करेंगे। बिल्कुल कन्फर्म जन्नती है, कन्फर्म जन्नती है। हम नेकी की राह में चलेंगे। बिल्कुल बेशक। आज के दिन आज मस्ती कर रहे हैं, आगे भी देखेंगे, कोशिश करेंगे आज के दिन भी आप भी अदा किया करें। आप भी अदा किया करें आज के दिन। नहीं आज हर रोज़ किया करें। तो बादशाह मस्जिद चलते हैं, बादशाह मस्जिद का पूरा विज़िट करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। तो आप भी हमारे साथ चलें। अभी हम बादशाह मस्जिद आ चुके हैं। तो फिलहाल माशाल्लाह से हमने नमाज भी पढ़ ली है, तो ज़ियारतें की भी हमने, ज़ियारतें वगैरह भी की हैं। तो उधर वीडियोस वगैरह बनाने की तो इजाज़त परमिशन नहीं आती, फिर भी हमने बनाई थोड़ी बहुत, हमसे जितनी बन सकी थोड़ी बहुत बातें भी सुनी हैं उनसे। थोड़ी
तो बादशाह मस्जिद वगैरह आए हैं, व्यूज़ वगैरह हमने कैप्चर किए हैं, वो जी। दिखाते हैं आपको अभी। तो अभी हम तो दिखाते हैं नमाज वगैरह हाँ जी बट साहब, नमाज वगैरह भी इसने पढ़ ली है, जी। जिसने कहा था कि आज के लिए सिर्फ नेक हो रहा है। जी। नमाज इसने बस एक ही पढ़ी है ना, सुबह की असर की, वो भी और असर की नमाज जोहर वगैरह की पढ़ी भी है। पढ़ी है। और अभी तक हमने सिर्फ नमाज वगैरह पढ़ी है, ज़ियारतें वगैरह की हैं। तो अभी हम जा रहे हैं उस साइड पे, तो देखते राइट हैंड हैं वाली साइड पे कोई तो भी इधर से एंटर होके आएगा तो हाँ। राइट हैंड वाली साइड पे आएगा। देखते हैं वहाँ पे क्या, क्योंकि बहुत से लोग वहाँ पे खड़े हुए हैं, जाते हैं देखते हैं क्या सीन है वहाँ पे। चलो दिखाते हैं अभी हम आपको। भी देखते हैं वो लोग बाहर क्या देख रहे हैं हाँ। ऐसा, फिर हम भी देखते हैं बाहर क्या देख रहे हैं। मेरे हाथ से इधर से मीनार पाकिस्तान वाला का व्यू है, हाँ तो अच्छा व्यू आएगा जी ऊपर से, तो देखते हैं कैसा लगता है। जी। तो अब हम जा रहे हैं, ये जाते हैं, अब बादशाह आपको मस्जिद का- दिखाते हैं। ये बादशाह मस्जिद का सीन है सारा। हाँ इधर बच्चे ये वगैरह पीछे, खेल रहे ये हैं। पीछे मेरे पीछे। हाँ। ये बच्चे वगैरह खेल कूद रहे हैं सारे। हाँ भी कुछ कह रहा तो बिल्कुल पास आ गए अब हम। हाँ दिखाते हैं अभी तो आपको हम। दिखाते हैं व्यू। अभी नज़र नहीं आ रहा पीछे फिलहाल, तो हमने आपका व्यू बना लिया इसके। की वजह से बहुत दिखाई नहीं दे रहा होगा हमारे पीछे, मगर हम आपको दिखाएंगे व्यू भी। दिखाएगा भी, आएगा सब्र करिए, इधर से भी। नहीं आ रहा। चले अब हम दूसरी साइड पे चलते हैं, उधर जाकर देखते हैं उधर से किस तरह का व्यू है। उधर से क्या नज़र आता है क्या नहीं नज़र आता, चलते हैं। ये फिर बाहर का व्यू है, ये बादशाह मस्जिद की साइड वाला। हाँ तो अब हम हैं बादशाह मस्जिद के अंदर, वो पीछे नज़र फिर नहीं आ रही, तो अभी हम चलते हैं बाहर। बाहर चलते हैं। बाहर से आपको दिखाते हैं सारा, अंदर से तो आपने देख ही लिया होगा, हम बाहर जाके दिखाते हैं अब आपको। लामा इकबाल के मज़ार पे भी जाते हैं, पीछे वो पीछे में ये वाला ये वाला तो चलते हैं बाहर। कामना ने क्या क्या पड़ा हुआ है? ये सारा ग्रोसरी का सामान पड़ा हुआ है। केड़ी ग्लोसरी? ये वो चीज़ है, ये अपना तो नाम नहीं पहुँचता है चावल पे, अच्छा तो ये तू गले में पहन सकता है। ये ऊपर देखें क्या लिखा हुआ है, चावल के दाने पर खूबसूरत नाम लिखा हुआ है, दाने दाने पर लिखा हुआ है खाने वाले का नाम। कहाँ लिखा हुआ? वाह वाह, ये मैंने बनाया है, ये लिखना चाहिए था कि दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम। हम ये जा रहे हैं बादशाह मस्जिद से बाहर, तो जो बादशाह मस्जिद का है था हमारा विजिट, वो हमने कर लिया, ज़ियारतें वगैरह भी की हैं और नमाज वगैरह भी पढ़ी है इधर हमने। तो जितना भी एक लोग था वो हमने बनाया है। भी हाफ हो चुका है, इंशाल्लाह भी लोग आज आ जाएगा। आज आ जाएगा इंशाल्लाह आएगा। वही करा दे। क्या ये देखेंगे क्या खाना चाह रहा है, सस्ती कुल्फी, मतलब कि जिसको कहते हैं कि दाल पुज्जी दाल होती है। हाँ पुजी भाई दाल, पुज्जी हुई दाल होती है, वो ये खाएगा अभी और हमें भी खिलाएगा। हाँ, अपने पैसों से। कामरान आप क्या कहते हो कि क्या सीन है अभी हमारे खाने का? क्या सीन, अब देखते हैं बैठ जाके, भूख तो लगी हुई है, तो देखते हैं हाँ। कि क्या मिलता है खाने को, हाँ। क्या खाते हैं हम, देखते हैं बैठ जाके क्या मिलता है। आपको साथ लेके चलते हैं उधर। तो- अभी हमारे साथ खाए थके होंगे आप, तो चलते हैं। Bye.
वेलकम बैक। तो अब हम आए हैं शवारमे का प्लान बना था हमारा शवारमा खाने का, तो बहुत मुश्किल मेरा तो बर्गर का था, शवारमे का इसका था, ये ले गया ज़बरदस्त। यार अब हर रोज़ बर्गर वगैरह भी तो नहीं ना खाना चाहिए, कभी टेस्ट चेंज भी करना चाहिए। उसका बाकी टेस्ट तो शवारमे का भी, इनका भी टेस्ट अच्छा है शवारमे। हाँ मैंने खाया, अच्छा था। ठीक है, तो सामान को देख के आप खुद गैस कर लेंगे कि इतनी भूख लगी है इसको। नींद भी आ रही है यार, बहुत ज़्यादा थक गए हुए हम लोग। तो व्लॉग रेडी है तकरीबन। हाँ तो अभी आता आपको दिखाते हैं, आपको हम व्लॉग वगैरह एडिट वगैरह करके इंशाल्लाह आज ही व्लॉग आ जाएगा हमारा। ऐसे ही काम है, इंशाल्लाह व्लॉग वगैरह आज हमारा आ जाएगा। तो होप सो आपको ये भी व्लॉग हमारा अच्छा लगेगा जैसे हमारे बाकी के व्लॉग। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। तो ये देखें कि भूख की तरफ उसको कितनी हो रही है, रहा नहीं जाता, रहा ही नहीं जाता, तरफ ही ऐसी है। तो अब शवारमे का ऑर्डर दिया हमने शवारमे का, तो वो आते हैं तो हम आपको दिखाते हैं शवारमे। ये मेरा तो हो गया फिनिश। उमर और बट खा रहे हैं। भाई बस कर यार, मेरी प्लेट में क्यों फेंक रहा है? हाँ उमर कैसा टेस्ट है? भाई यार इनका टेस्ट अच्छा है। हाँ टेस्ट तो बहुत अच्छा है। टेस्ट बहुत अच्छा है। हाँ सामान तो बता। खाने दे। हाँ सामान वो क्या हुआ था पुलिस वाले के साथ? यार पुलिस वाले ने हमें पकड़ लिया, बाइक कह रहा बाइक की वो कागज दिखाओ। हाँ तो तुझे धमकी दे रहा था। उसका दिल भी तेरे पे आ गया था। उसका दिल सामान पे आ गया, वो सीधा हो गया। उसने पहली दफा सामान को देखा, हाँ। फिर उसने शर्म होने वाले थोड़े से फेस एक्सप्रेशन दिया ऐसा करके, पीछे म्यूजिक लगा टन टन। और तेरे बालों पे 2 जूतियां मारने लगा। और उसने सामान के बालों की तारीफ की क्योंकि उस सामान को पसंद आ गया। कुछ भी पहली मर्तबा है सामान के बाद पसंद किसी को। के बाद पहली मर्तबा किसी को पसंद है। अब शवारमा वगैरह खा के हम फ्री हो गए, तो बोतल बहुत ज़्यादा ठंडी थी, इसकी वजह से खांसी वगैरह आ रही है। तो कामन आपने खाया शवारमा, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। उस्मान को खांसी आ गई, उस्मान को बोतल बाकी बोतल इसका टेस्ट बहुत अच्छा था। तो लोग हमने सुबह बादशाह मस्जिद गए, जैसे हमने विजिट वगैरह किया, दिखाया भी है आपको हमने। सो इसलिए लोग अगर पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें,
शेयर करें, सब्सक्राइब और सब्सक्राइब लाजमी करें यार। लाजमी जितना आप लोग हमें सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें ताकि हमारे जितने भी ब्लॉग्स आते रहें उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे, ठीक है। और इस तरह के इंटरटेनिंग ब्लॉग्स जितने भी हैं उनको शेयर करें ताकि जिस तरह आप लोग इंटरटेन हो रहे हैं इस तरह और भी लोग इंटरटेन हो सकें, ठीक है। तो ये बहुत अच्छे इंटरटेनिंग ब्लॉग्स हैं। तो आज का बादशाह मस्जिद का विजिट था हमारा, वो बहुत अच्छा रहा है, ठीक है। और यहाँ जाने के लिए हम वैसे भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। तो होप सो आपको भी ब्लॉग अच्छा लगेगा। तो टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं हम नेक्स्ट व्लॉग में।